मॉर्निंग मेरे भाइयों, कैसे हो। एक भाई का मैसेज आया, कल भैया आप ब्लॉग नहीं डाल रहे और अब हम आपके ब्लॉग का वेट कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच भाई इतना सपोर्ट करने के लिए। मैं नया ब्लॉग बना रहा हूँ, ठीक है। 500 सब्सक्राइबर मेरे हो चुके हैं। 1K करने पे 40-50 रह गए हैं, तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर ठोक दो और सपोर्ट करो। मैं हूँ आपका अपना अंकुश और अपनी वीडियो से कर दूँगा सबका दिल खुश। तो लव यू है सबको। और गाइस ये मैं आ गया हूँ नदी और आपको मैंने पूरा सीन दिखा रहा हूँ कैसे कैसा क्या है। आज वीडियो छोटी बनाऊंगा लेकिन एकदम अल्टीमेट बनाऊंगा यार। कोशिश कर रहा हूँ, सपोर्ट करो जितना हो सकता है, ज़्यादा ज़्यादा लव यू है सबको। देखो ये नदी है हमारे यहाँ की, ये जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखो पानी है, ये देखो नदी में पानी भी बह रहा है, ताजी ताजी पानी बह रहा है। गर्मियों में यहाँ पानी आ जाता है, बहुत ज़्यादा बाढ़ टाइप की जिसे हम बोल सकते हैं वो आ जाती है। बचपन में पता है मैं यहाँ पर नहाया भी करता था, मैं मार भी खाता था मम्मी से, बहुत ज़्यादा नहाया भी करता था।